नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल अजीत गुजर डेयरी फार्म पर। आज एक फर्स्ट टाइमर गाय सैल वाली दिखा रहे हैं। साहिवाल नस्ल में ये गाय है, काफ़ी शांत स्वभाव की गाय है। एड्रेस भाई का कन्फर्म करा दी, पंकज सैनी के पास गाय है। तिजारा में है गाय, अलवर राजस्थान है जिनका जिला। पूरे भारी भरकम शरीर वाली गाय है। 8 से 10 दिन टाइम लेगी बच्चा देने में। 16, 17, 18 लीटर दूध देने की कैपेसिटी है गाय में। जो भाई लेना चाहिए वो संपर्क कर ले। मोबाइल नंबर मैं टाइटल और थंबनेल में डाल दूंगा। और वीडियो को शेयर करें और जो चैनल पे पहली बार है वो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।